दोस्तों 15 दिन बीत चुका है और सामान खरीद के लेके आना, मिट्टी बनाना, टावर भरना से लेके ये सारी चीज़ों की जर्नी में आप हमारे साथ रहे हैं। सारी चीज़ें किस तरह से हमने किया और सीड्स से लगाया है सभी चीज़। तो उसके बाद आज गार्डन का अपडेट आप देख रहे हैं। ये भिंडी है, दो दो तीन तीन पत्ती इसकी ट्रू लीव्स आ गई है। बरबट्टी का आप देख रहे हो, साथ के साथ जो पीली कॉटिलीडॉन्स वाली पत्तियां होती हैं ना, उनको भी हटा दे रही हूँ। वैसे टावर में तो वीडिंग की समस्या नहीं आती, लेकिन बारीकी से देखेंगे तो छोटे छोटे से कुछ घास वगैरह निकल आते हैं, तो उनको साथ के साथ हटा देते हैं। और बड़ी खुशी हो रही है देख के, काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस है। ये गंवार फली आप देख रहे हैं, कुछ कुछ चीज़ें नहीं आई हैं, लेकिन लगभग सारी चीज़ें जर्मिनेट हो गई। अभी तो